मजा आ गया यार, क्या सब्जी बनाई है, क्या स्वाद है। बस हल्का सा नमक ज्यादा लग रहा है। अरे क्योंकि नमक आजकल खराब आ रहा है ना। सुनो, अपने यहाँ जब भी कभी गेस्ट आए ना तो तुम बिल्कुल यही सब्जी बनाना। बस थोड़ा अदरक लहसुन कम डालना, क्योंकि गेस्टों ने थोड़ी बिल देना होता है। और जो तड़का लगाया है, हाथ चूम लूं तुम्हारे में। मतलब अगर अपनी कढ़ाई पतली ना होती ना तो ये जो जलने की हल्की हल्की महक आ रही है ना, ये भी नहीं आती। पता तुमने सबसे अच्छी चीज क्या करी है? जो तुमने आलू के छिलके नहीं उतारे। मतलब मैंने कल ही पेपर में पढ़ा था कि सारा प्रोटीन माल ताकत वो छिलकों में ही होती है। कुछ भी कहो, मेरी बीवी संजीव कपूर शेफ से कम नहीं।